कभी सोचा है कि बिना जिम जाए ही इन जानवरों की इतनी मस्क्यूलर बॉडी कैसे बन जाती है। हम तो अगर दिनों रात जिम करें और सप्लीमेंट्स लें तब भी हमारे मसल्स ऐसे नहीं बनेंगे। दरअसल इन जानवरों की इस मस्क्यूलर बॉडी के पीछे का राज है मायोस्टेटिन डेफिशिएंसी। मायोस्टेटिन एक तरह का प्रोटीन है जो मसल्स की ग्रोथ को कंट्रोल में रखता है, लेकिन कभी कभी कुछ जानवरों की बॉडी में मायोस्टेटिन बहुत कम हो जाता है, ये फिर बिल्कुल काम नहीं करता। तब उन जानवरों के मसल्स नॉर्मल साइज से बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं और फिर उनकी बॉडी इतनी मस्क्यूलर हो जाती है। लेकिन सबसे हैरानी की बात तो ये है कि इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी ये जानवर बिल्कुल हेल्दी रहते हैं।